इस वक्त की बड़ी खबर आपकी स्क्रीन पर। भूकंप से कांपा कोलंबिया, केंद्र राजधानी बोगोटा बताया जा रहा है। 6.3 मापी गई है तीव्रता। कोलंबिया ने यहां पर तेज झटके महसूस किए, जिसकी वजह से लोग जो है वो डर कर घर से बाहर निकलने को मजबूर सड़कों पर इकट्ठा हुए हैं। भूकंप से कोलंबिया के संसद को नुकसान पहुंचा है और वहीं आपको बता दें कि अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन जो लोग हैं वो बेहद दहशत में है। यहाँ पर 6.3 ये तीव्रता नापी गई है, यानी जो झटके हैं वो बेहद तेज रहे होंगे। भूकंप का केंद्र राजधानी बोगोटा बताया जा रहा है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जनसत्ता आपको बता रहा है। भूकंप से सुबह सवेरे यहां पर कोलंबिया कांपता हुआ नजर आया। आपको बता दें कि घरों से बाहर निकलने को लोग मजबूर। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। इस वक्त की बड़ी खबर आपकी स्क्रीन पर। भूकंप से कांपा कोलंबिया, केंद्र राजधानी बोगोटा बताया जा रहा है। 6.3 मापी गई है तीव्रता। कोलंबिया ने यहां पर तेज झटके महसूस किए, जिसकी वजह से लोग जो है वो डर कर घर से बाहर निकलने को मजबूर सड़कों पर इकट्ठा हुए हैं। भूकंप से कोलंबिया के संसद को नुकसान पहुंचा है और वहीं आपको बता दें कि अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन जो लोग हैं वो बेहद दहशत में है। यहाँ पर 6.3 ये तीव्रता नापी गई है, यानी जो झटके हैं वो बेहद तेज रहे होंगे। भूकंप का केंद्र राजधानी बोगोटा बताया जा रहा है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जनसत्ता आपको बता रहा है। भूकंप से सुबह सवेरे यहां पर कोलंबिया कांपता हुआ नजर आया। आपको बता दें कि घरों से बाहर निकलने को लोग मजबूर। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर।